सेंधा नमक या रॉक सॉल्ट को कफ के लिए बहुत अच्छा बताया गया। मतलब अगर आपको कफ की समस्या रहती है, जैसा कि गले में लग रहा है कि कफ की जकड़न है, नाक में लग रहा है कफ की जकड़न है, या फिर ऐसे लग रहा है चेस्ट में लग रहा है कि कफ एकदम जकड़ के पकड़े हुआ है जो बाहर नहीं निकल रहा है, उस केस में सेंधा नमक को बहुत अच्छा बताया गया। जैसा कि आयुर्वेद में बोला गया, इदम कफ विलयनम कफ छेदनम च करोति। मतलब जो कफ को लूज करके एक्युमुलेटेड कफ को बाहर निकाले, वो सेंधा नमक की प्रॉपर्टी है। तो हमें करना क्या है, तो इसमें हमें गुनगुने पानी में सेंधा नमक को ऐड करके या तो उसे गार्गल करना होता है या फिर उसको ड्रिंक करना होता है, जिससे वो कफ को लूज करके बाहर को निकाल देता है। और इस टिप्स को अमेरिकन कैंसर सोसाइटी ने भी रिकमेंड किया है।